बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक स्टूडेंट्स। वी आर हेडिंग टुवर्ड द एंड ऑफ द कोर्स। इन नेक्स्ट फ्यू लेक्चर्स आवर कोर्स विल बी एंडेड ऑन लेक्चर 32, एंड टुडे इन लेक्चर नंबर 28 वी आर गोइंग टू कंप्लीट द चैप्टर 5 ऑफ आवर बुक। दिस चैप्टर इंक्लूड्स विद इन This chapter comes with the content of sequential circuits. We have seen how we can analyze a sequential circuit. We have seen different flip-flops analysis. After then, we see what are the Mele and More models of finite state machines. And after in the previous lecture, we have learned about the state reductions and state assignments. In today's lecture, we will learn about the design procedure. Design procedure or methodologies specify hardware that will implement a desired behavior. The design effort for small circuits may be manual, but industries relies on automated synthesis tools for designing massive integrated circuits. The sequential building block used by a synthesis tool is the D flip-flop. Together with the additional logic, it can implement the behavior of JK and T flip-flop. Here we will illustrate the manual methods using D, JK and T flip-flops. We will not be discussing the synthesis tools. The design of a clock sequential circuit starts from a set of specification and ends into a logic diagram or list of Boolean functions from which logic diagram can be obtained. In contrast to a combinational circuit, which is fully specified by a truth table, a sequential circuit requires a state table for its specifications. The procedure for designing synchronous sequential circuits can be summarized into a list of recommended steps. The first step is from the word description, specify the desired operation and derive a state diagram for the circuit. Reduce the number of states if possible or if necessary. In the third step, assign binary values to the state. Then obtain the binary coded state table. Choose the type of flip-flops that will be used to implement that state table, and derive the simplified flip-flop input equations and output equations, and after that draw the logic diagram. The first step is the most critical step because succeeding steps depends on it. If you have read the problem carefully and you have specified the input and output requirements and the number of flip-flops needed, then you can easily go to the next steps of designing. आज हम लोग चैप्टर नंबर 5 एंड कर लेंगे लेक्चर नंबर 28 पे, और इसके बाद एक आपको असाइनमेंट भी मिल जाएगी। पिछले लेक्चर में जो हमने पिछले दो तीन लेक्चर्स में देखा है, उसमें हमने देखा है कि हमने सीक्वेंशियल एनालिसिस कैसे करते हैं, सीक्वेंशियल सर्किट्स का एनालिसिस कैसे करते हैं। उसके बाद हमने सीक्वेंशियल एनालिसिस फ्लिप फ्लॉप्स का देखा, हमने डी फ्लिप फ्लॉप का, जे के का और टी फ्लिप फ्लॉप का सीक्वेंशियल एनालिसिस देखा और मेले और मोरे मॉडल्स को पढ़ा। उसके बाद हमने स्टेट रिडक्शन पढ़ी कि कैसे हम स्टेट्स को रिड्यूस कर सकते हैं, और फिर स्टेट असाइनमेंट्स के मेथड पढ़े कि जो हमारे पास एक बाइनरी असाइनमेंट 1 थी, एक ग्रे कोड्स थे और एक हॉट 1 असाइनमेंट थी। ठीक है, आज के लेक्चर में हम डिजाइन प्रोसीजर पढ़ेंगे कि हम एक वर्ड प्रॉब्लम से कैसे एक सीक्वेंशियल सर्किट को डिजाइन कर सकते हैं। ठीक है, डिजाइन प्रोसीजर और मेथडोलॉजी स्पेसिफाई द हार्डवेयर दैट विल इंप्लीमेंट द डिजायर्ड बिहेवियर। तो जो डिजाइन प्रोसीजर है ये बताएगा डिजाइन होने के बाद कि आपको किस तरह का हार्डवेयर चाहिए इस डिजायर्ड बिहेवियर को इंप्लीमेंट करने के लिए। ठीक है, हम लोग हमारे मुख्तलिफ कंपनीज के पास सिंथेसिस टूल्स अवेलेबल हैं इस डिजाइन प्रोसीजर के लिए। ठीक है, सिंथेसिस टूल्स में ये डिजाइन करना काफी आसान है, और बाय डिफॉल्ट सिंथेसिस टूल जो है वो डी फ्लिप फ्लॉप को यूज कर रहा होता है।
क्योंकि डी फ्लिप फ्लॉप को इम्प्लीमेंट करना सबसे सिंपल और सबसे इजी है। मगर हम लोग इस लेक्चर में जो है वो मैनुअल मेथड्स के ऊपर जाएंगे। हम मैनुअल मेथड्स देखेंगे कि डी जे के और टी फ्लिप फ्लॉप्स को यूज करते हुए मैनुअल डिजाइनिंग मेथड्स क्या क्या है। ठीक है, जो क्लॉक सिक्वेंशियल सर्किट्स है हमने देख इससे पहले भी हमने देखा है, सेट ऑफ स्पेसिफिकेशन से शुरू होगा, उसके बाद लॉजिक डायग्राम पे ये एंड अप होगा, या आपके पास लॉजिक डायग्राम होगी या लिस्ट ऑफ बुलियन फंक्शंस होंगे जिनको इंप्लीमेंट करके आप लॉजिक डायग्राम बना सकते हो, और उस लॉजिक डायग्राम से फिर हम सर्किट बना सकते हैं। कम्बिनेशनल सर्किट के कंट्रास्ट में देखें तो कम्बिनेशनल सर्किट के लिए आपको ट्रुथ टेबल चाहिए होता था बुलियन इक्वेशंस के लिए, मगर सिक्वेंशियल सर्किट्स में हम स्टेट टेबल या ट्रांजिशन टेबल को यूज करते हैं स्पेसिफिकेशन को रिप्रेजेंट करने के लिए। अगर डिजाइन प्रोसीजर की बात करें तो इनको हम इन 7 स्टेप्स के अंदर समराइज कर सकते हैं। पहले स्टेप में सिर्फ हम जो वर्ड डिस्क्रिप्शन है उसको पढ़ेंगे, गौर से उसको समझेंगे कि किस तरह का ऑपरेशन परफॉर्म होना चाहिए, किस तरह की स्टेट डायग्राम बनेगी, इनपुट आउटपुट रिक्वायरमेंट्स क्या होंगी। सेकंड स्टेप में हम देखेंगे कि जो हमने स्टेट टेबल से स्टेट डायग्राम बनाई है उस स्टेट डायग्राम में अगर हम स्टेट्स को रिड्यूस कर सकते हैं या नहीं कर सकते। ठीक है, अगर हम रिड्यूस कर सकते हैं वेल एंड गुड, अगर नहीं हो रही है तो भी ठीक है, फिर उससे नेक्स्ट स्टेट में हम बाइनरी वैल्यूज असाइन कर देंगे स्टेट्स को, स्टेट टेबल से हम ट्रांजिशन टेबल पे आ जाएंगे। ठीक है, बाइनरी कोडेड स्टेट टेबल वही ट्रांजिशन टेबल आ जाएगा। ट्रांजिशन टेबल के बाद हम फ्लिप फ्लॉप्स को डिसाइड करेंगे कि हम कौन से फ्लिप फ्लॉप के साथ ये इक्वेशन को इम्प्लीमेंट करेंगे, और उसके बाद फिर फ्लिप फ्लॉप डिसाइड करने के बाद हम फ्लिप फ्लॉप्स की इनपुट इक्वेशन को देखते हुए आउटपुट इक्वेशंस बनाएंगे, और आउटपुट इक्वेशन से फिर हम लॉजिक डायग्राम बना लेंगे। सिंप्लीफाइड इक्वेशंस का मतलब ये है कि जो इक्वेशंस होंगी उन्हें हम के मैपिंग को यूज करके सिंप्लीफाई भी करेंगे। पहला स्टेप सबसे ज्यादा क्रूशल है, ठीक है, क्योंकि पहला स्टेप अगर सही तरह से आप एनालाइज कर लेते हो एक सर्किट को तो अगले पार्ट्स को करेक्टली डिजाइन करना बहुत इजी हो जाएगा। अगर पहले स्टेप में कोई गलती हुई या कोई स्पेसिफिकेशन मिस हो गई है तो जो सक्सीडिंग स्टेप्स हैं इसके बाद वाले स्टेप्स हैं वो सारे गलत हो जाएंगे। तो पहला स्टेप बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है, वी विल गिव वन सिंपल एग्जाम्पल टू डिमॉन्स्ट्रेट हाउ अ स्टेट डायग्राम इज ऑब्टेन्ड फ्रॉम अ वर्ड स्पेसिफिकेशन। हम एक एग्जाम्पल देखेंगे, ठीक है, उस एग्जाम्पल से हम देखेंगे कि हम कैसे एक वर्ड प्रॉब्लम से एक स्टेट डायग्राम बना सकते हैं। सपोज वी विश टू डिजाइन अ सर्किट दैट डिटेक्ट्स अ सीक्वेंस ऑफ 3 और मोर कंसेक्यूटिव वंस इन अ स्ट्रिंग ऑफ बिट्स कमिंग थ्रू एन इनपुट लाइन। हम एक ऐसा सर्किट डिजाइन कर रहे हैं जो ये डिटेक्ट करेगा 3 या इससे ज्यादा जब वंस आएंगे एक स्ट्रिंग में तो वो उसको डिटेक्ट करेगा। ये 3 या इससे ज्यादा जो वंस है ये इनपुट लाइन पे आ रहे होंगे। द स्टेट डायग्राम कैन बी डिराइव बाय द स्टार्टिंग विद द स्टेट एस नॉट द रीसेट स्टेट। इफ द इनपुट 0 द सर्किट स्टेट्स इन एस नॉट, बट इफ द इनपुट इज 1 इट गोज टू स्टेट एस 1 टू इंडिकेट दैट अ 1 वॉज डिटेक्टेड। ठीक है, हम एस नॉट स्टेट से स्टार्ट करते हैं जो पहली हमारे पास इनिशियल स्टेट है, रीसेट स्टेट पे रीसेट स्टेट है मतलब 0 है। अगर इनपुट लाइन पे आपके पास 0 आया है तो जो आउटपुट होगी वो नेक्स्ट स्टेट जो होगी वो इसी स्टेट पे रहेगी, मगर अगर इनपुट लाइन पे एक 1 आया तो हम नेक्स्ट स्टेट पे मूव कर रहे हैं। और इफ द नेक्स्ट इनपुट 1 द इट्स चेंजेस इट्स स्टेट टू स्टेट एस 2 टू इंडिकेट द अराइवल ऑफ 2 कंसेक्यूटिव 1, बट इफ एन इनपुट इज 0 द स्टेट गोज बैक टू द इनिशियल स्टेट और द रीसेट स्टेट एंड सो ऑन। अगर हमारे पास नेक्स्ट 1 आया तो आप स्टेट S1 से S2 पे मूव करोगे, और अगर 0 आया तो आप S1 से डायरेक्ट आप S0 पे जाओगे। इसी तरह जब S2 पे 1 आएगा तो आपके पास आगे
S3 पे मूव होगा, वरना वापस S0 पे चले जाओगे. दिस इज अ मोरे मॉडल सीक्वेंशियल सर्किट, सिंस द आउटपुट इज वन व्हेन द सर्किट इज इन स्टेट S3 और अदरवाइज इज जीरो. जब हम S3 पे आएंगे, ठीक है, तो आपके पास आउटपुट वन होगी. उससे क्योंकि हमने पहले बात की है, जो वर्ड प्रॉब्लम है वो ये कह रहा है कि तीन या इससे ज्यादा वंस आए तो आपके पास आउटपुट वन होनी चाहिए. ठीक है, जब हम S3 पे पहुंचेंगे इसका मतलब है हमारे पास तीन वंस आ गए, तो आउटपुट आपके पास सर्किट की वन हो रही है. और ये मोरे मॉडल है क्योंकि इनपुट पे डिपेंड नहीं कर रहा, आउटपुट स्टेट के ऊपर कर रहा है. ठीक है, आउटपुट जब S3 स्टेट आएगी तो ही आउटपुट वन है, अदरवाइज जीरो रहेगी. इनपुट से इसका कोई ताल्लुक नहीं है, तो ये मोरे मॉडल आ रहा है. तो इसकी अगर स्टेट डायग्राम बनाए तो ये आपके पास आ रही है. सिर्फ S3 के ऊपर वन है, बाकी सब पे आउटपुट आपके पास जीरो है. जीरो आ रहा है तो वहीं रह रहे हैं, वन आ रहा है तो नेक्स्ट स्टेट पे मूव कर रहे हैं. जीरो आया तो इनिशियल स्टेट पे मूव किया, वन आया तो नेक्स्ट स्टेट पे. जब भी जीरो आया तो आप इनिशियल स्टेट पे मूव कर रहे हो. ये हमने इसकी एक स्टेट डायग्राम बना ली है. इस स्टेट डायग्राम से फिर हम ये डिसाइड करेंगे कि हम कौन से फ्लिप फ्लॉप्स इसको इंप्लीमेंट करें. ठीक है, अब जब आपके पास स्टेट डायग्राम आ गई है तो नेक्स्ट स्टेप में आपने ये डिसाइड करना है. ठीक है, स्टेट डायग्राम से आप स्टेट टेबल भी बना सकते हो, इजीली बन जाएगा. इससे नेक्स्ट स्टेप में हमने ये डिसाइड करना है, या तो हम इन स्टेट्स को रिड्यूस अगर कर सकते हैं तो ठीक है, नहीं कर सकते तो वेल एंड गुड. इस केस में आप स्टेट्स रिड्यूस नहीं कर सकते क्योंकि तीन कंजेक्टिव वंस आपको मस्ट चाहिए. ठीक है, या तीन से ज्यादा जब वन आएंगे तो वो S3 में ही रहेगा, तो आउटपुट पे आपके पास वन आएगा, जीरो होगा तो S0 पे आ जाएगा. तीन या उससे ज्यादा कंजेक्टिव वंस पे आपके पास आउटपुट मिल रही है. ठीक है, अब यहां पे हम ये डिसाइड करेंगे कि हम इसको कौन से फ्लिप फ्लॉप के साथ बनाएं. तो हमने तीनों फ्लिप फ्लॉप्स को देखते हैं, डी, जे के और टी के साथ, मगर जो अवेलेबल हार्डवेयर होता है उसके हिसाब से हम फ्लिप फ्लॉप को डिसाइड करते हैं. मार्केट में जब इंडस्ट्री में आप जाएंगे तो आपके पास जो रिक्वायरमेंट्स अवेलेबल होंगी आप उन्हीं रिक्वायरमेंट से ये डिजाइन करोगे. यहां पे समझने के लिए, सीखने के लिए आपको तीनों फ्लिप फ्लॉप्स का डिजाइन समझाया जाएगा. सिंथेसिस यूजिंग डी फ्लिप फ्लॉप. अगर हम डी फ्लिप फ्लॉप से इसको बनाना चाहें तो उसका प्रोसीजर देखते हैं. ठीक है, टू डिजाइन द सर्किट बाय हैंड वी नीड टू असाइन बाइनरी कोड्स टू द स्टेट एंड लिस्ट द स्टेट टेबल. द टेबल इज डिराइव्ड फ्रॉम द स्टेट डायग्राम विद सीक्वेंशियल बाइनरी असाइनमेंट. वी चूज टू डी फ्लिप फ्लॉप्स टू रिप्रेजेंट द फोर स्टेट्स एंड लेबल देयर आउटपुट एज ए एंड बी. ठीक है, हमने अगर सर्किट को बाय हैंड डिजाइन करना है तो हम लोगों को ट्रांजिशन टेबल चाहिए जिसमें जो स्टेट्स हैं वो बाइनरी कोड्स पे असाइन होती हैं. ठीक है, और ये टेबल हम स्टेट डायग्राम से बना सकते हैं सीक्वेंशियल विद सीक्वेंशियल बाइनरी असाइनमेंट्स. अब अगर हम नोट करें तो हमारे पास चार स्टेट्स हैं. चार स्टेट्स को इंप्लीमेंट करने के लिए हमें दो फ्लिप फ्लॉप चाहिए होंगे. डी फ्लिप फ्लॉप की बात करें तो हमें दो डी फ्लिप फ्लॉप चाहिए होंगे. ठीक है, हम इनकी आउटपुट्स को, एक फ्लिप फ्लॉप की आउटपुट को ए कह देते हैं और दूसरे फ्लिप फ्लॉप की आउटपुट को हम बी का नाम दे देते हैं. और देयर इज वन इनपुट एक्स एंड वन आउटपुट वाई, और एक एक्स इनपुट ले लेते हैं और आउटपुट को वाई कह देते हैं. तो जो डी फ्लिप फ्लॉप की कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन है वो आपको पता है, आउटपुट पे वही प्रेजेंट स्टेट आ रही होती है. ठीक है, नेक्स्ट स्टेट जो है वो प्रेजेंट स्टेट के ऊपर ही आ रही होती है. तो अगर मैं बाइनरी असाइनमेंट पे बात करूं तो ये मेरे पास तीन ए बी और एक्स तीन इनपुट्स हैं. ठीक है, तीन इनपुट्स के लिए आपके पास 2^3 8 बाइनरी कोड्स बनेंगे. ठीक है, अब जब दोनों जीरो जीरो है, जीरो है तो जीरो है, एक्स वन है तो जीरो वन पे मूव है, जीरो है तो जीरो जीरो है. इसी तरह जीरो वन है तो जीरो है. वाई कब वन है, जब आपके पास स्टेट जो आपके पास एस नॉट है. ठीक है, जो एस थ्री है, जो एस थ्री है जो वन वन से रिप्रेजेंट हो रही है, एस थ्री में आप हैं तो आपके पास आउटपुट वन है. ठीक है, आउटपुट वन है और जीरो आया तो फिर आपकी स्टेट जीरो जीरो पे मूव हो जाएगी, मगर थ्री कंजेक्टिव वंस को वो डिटेक्ट कर रहा है, इसीलिए आउटपुट आपके पास यहाँ पे वन आ रही है. और जब वन वन है और इससे ज्यादा वन आ रहे हैं तो भी आपके पास आउटपुट वन है. ठीक, अब यहां से हम लोग इन असाइनमेंट से हम लोग
इक्वेशंस बना लेते हैं, ठीक है। अब ए के लिए आप देख रहे हैं मिन टर्म आपके पास 0 1, मिन टर्म 1 0 और 1 1 यूज हो रही है, 1 1 1 यूज हो रही है। तो इन मिन टर्म्स के साथ हम लोग ये इक्वेशंस बना लेते हैं, ठीक है। अब ए के लिए आपके पास 3 5 7 है मिन टर्म, बी के लिए आपके पास 1 5 7 है और वाई के लिए आपके पास मिन टर्म 6 7 है। तो फर्स्ट वन को देखें तो मैं यहां पे पेन को यूज करना चाहूंगा, ठीक है। ये 0 मिन टर्म है, ये 1 मिन टर्म है, ये 2 मिन टर्म है, ये मिन टर्म 3 है, ठीक है। ये 4 मिन टर्म है, ये 5 मिन टर्म है, ये 6 मिन टर्म है और ये 7 मिन टर्म है। तो जो मिन टर्म्स है उन पे हमने 1 1 1 लगा दिया है, इसी तरह इसके भी 1 1 1 लगा दिया, इसका भी 1 1 लगा दिया। अब हम पेयर बनाते हैं, कहीं पे भी 4 का नहीं बन रहा तो 2 का पेयर, एक ये बन रहा है एक ये बन रहा है, ठीक है। अब इन दोनों में से यहां से हम कॉमन नहीं कुछ भी ले सकते, तो आपके पास सिंपल ये आ जाएगा बी एक्स, ठीक है। और इन दोनों में देखें, इन दोनों में हम यहां से ए कॉमन ले रहे हैं और यहां से आपके पास इन दोनों में ये 1 और ये 1 एक्स कॉमन आ रहा है, तो ए एक्स प्लस बी एक्स ए फ्लिप फ्लॉप की इक्वेशन आ गई है। इसी तरह डी बी दूसरे फ्लिप फ्लॉप के लिए हमने निकाल लिया और वाई आउटपुट के लिए हमने ए बी निकाल लिया। तो अब ये हमारे पास जो सिंप्लीफाइड इक्वेशंस है इनको हम इंप्लीमेंट कर देते हैं लॉजिक डायग्राम के थ्रू। तो इसकी जो लॉजिक डायग्राम बन जाएगी, ठीक है, कुछ इस तरह की लॉजिक डायग्राम आपके पास आ रही है, ठीक है। हमने वाई भी इंप्लीमेंट कर दिया ए बी और फ्लिप फ्लॉप्स के थ्रू, हमने ये सिक्वेंशियल सर्किट इंप्लीमेंट कर दिया जिसका वर्ड प्रॉब्लम हमारे पास गिवन था। द एडवांटेज ऑफ डिजाइनिंग विद डी फ्लिप फ्लॉप इज दैट द बुलियन इक्वेशन डिस्क्राइबिंग द इनपुट टू द फ्लिप फ्लॉप कैन बी ऑब्टेन डायरेक्टली फ्रॉम द स्टेट टेबल। सॉफ्टवेयर ऑटोमेट टूल्स ऑटोमेटिकली इन्फर एंड सिलेक्ट डी फ्लिप फ्लॉप फ्रॉम अ प्रॉपरली रिटन रिटन एच डी एल मॉडल। एच डी एल जो होता है हार्डवेयर डिस्क्रिप्शन लैंग्वेज मॉडल को कहते हैं। द स्कीमेटिक ऑफ द सिक्वेंशियल सर्किट इज ड्रॉन नेक्स्ट। तो डी फ्लिप फ्लॉप को यूज करने का एडवांटेज ये होता है कि बुलियन इक्वेशन की जो फ्लिप फ्लॉप की आउटपुट इक्वेशन होती है वो सिंपल है, वही जो इनपुट पे आपके पास आउटपुट आ गया और वो आप स्टेट टेबल से डायरेक्ट इक्वेशन को कर सकते हो। मगर दूसरे फ्लिप फ्लॉप के साथ ऐसा केस नहीं है। और जो सॉफ्टवेयर टूल या सिंथेसिस टूल जिन पे हम बात कर रहे थे लेक्चर के शुरू में, वो बाय डिफॉल्ट डी फ्लिप फ्लॉप को ही यूज करते हैं। क्यों? क्योंकि ये सबसे ज्यादा सिंपल और इजी टू इंप्लीमेंट है। एच डी एल हार्डवेयर डिस्क्रिप्शन लैंग्वेज मॉडल, जो आप एक मॉडल को एक सिंथेसिस टूल में इम्प्लीमेंट करते हो तो उसको आप एच डी एल मॉडल कहते हो, ठीक है। ये मुख्तलिफ हमारे पास प्रोग्रामिंग मॉडल सिंथेसिस टूल्स हैं, वर्टोसो है, आपके पास जाइलिंग्स है, इस तरह के मुख्तलिफ सिंथेसिस टूल्स हैं जिनके अंदर आप ये यूज कर सकते हैं। जाइलिंग्स एक इंडस्ट्रियल लेवल का टूल है, ठीक है, मगर वो आपके इस कोर्स से रिलेटेड नहीं है। वो इंशाल्लाह इससे अगर एडवांस कोर्स आपने पढ़ा तो उसमें आप वो पढ़ लोगे, ठीक है। कैसे हम मशीन लैंग्वेज को यूज करते हुए एक एच डी एल मॉडल बना के उसको इम्प्लीमेंट करते हैं। तो इस पे बात करें तो ये वही इक्वेशंस आ रही हैं। ए आपके पास आ रहा था ए एक्स प्लस बी बी एक्स, ठीक है। इसी तरह बी आपके पास आ रहा था, बी आपके पास आ रहा है ये बी आपके पास ये आ रहा है ए एक्स प्लस बी और सेकंड एक्स, ठीक है। और जो वाई आपके पास आ रहा है वो ए बी आ रहा है, ठीक है। ए और बी का एंड लेके वाई आपके पास आ रहा है, ठीक। तो यही इक्वेशन हमने इंप्लीमेंट कर दी है। बी बार एक्स है तो यहाँ पे एक नॉट गेट भी आना चाहिए था, बट मेरे ख्याल में कहीं मिस्टेक हुई हुई है, टाइपिंग मिस्टेक है, ठीक है। बी बार एक्स नहीं, बल्कि ठीक है, बी बार एक्स का मतलब ये है कि आप बी की कॉम्प्लीमेंटेड स्टेट ले रहे हैं, ठीक है। हमने क्यू और क्यू बार, तो हम ये क्यू बार को यूज कर रहे हैं, ठीक है। तो अगर क्यू बार को यूज कर रहे हैं फिर तो आपको नॉट गेट की जरूरत नहीं है, कि बी बार जो है वो ऑलरेडी बी की कॉम्प्लीमेंटेड स्टेट आपको अवेलेबल होती है। यहाँ पे भी आपको ये क्यू ए बार भी अवेलेबल होती है, मगर ये यूज नहीं हो रही, इसलिए ये लॉजिक डायग्राम में हमने उसको
ड्रॉ नहीं किया। एक्साइटेशन टेबल की बात करते हैं, ठीक है। एक्साइटेशन टेबल द डिजाइन ऑफ अ सीक्वेंशियल सर्किट विद फ्लिप फ्लॉप अदर देन डी टाइप इज कॉम्प्लिकेटेड बाय द फैक्ट एंड द इनपुट इक्वेशन फॉर द सर्किट मस्ट बी डिराइव्ड इनडायरेक्टली फ्रॉम द स्टेट टेबल। अगर डी फ्लिप फ्लॉप की बात करें तो डी फ्लिप फ्लॉप तो बहुत इजीली इंप्लीमेंट हो जाता है, मगर बाकी फ्लिप फ्लॉप्स के लिए हम लोग डायरेक्ट स्टेट टेबल से नहीं इक्वेशंस डिराइव कर सकते, उसके लिए हमें इनडायरेक्ट मेथड यूज करने पड़ते हैं, ठीक है। एक जो इन ऑर्डर टू डिटरमाइन द इनपुट इक्वेशन फॉर फ्लिप फ्लॉप इट इज नेसेसरी टू डिराइव अ फंक्शनल रिलेशन बिटवीन द स्टेट टेबल एंड द इनपुट इक्वेशंस। तो आपने अगर फ्लिप फ्लॉप की इनपुट इक्वेशंस को देखना है तो हम लोगों ने जो स्टेट टेबल और इनपुट इक्वेशंस के आपस में जो रिलेशन है उसको देखते हुए हम लोगों ने फ्लिप फ्लॉप की इनपुट इक्वेशंस को देखना होता है। ड्यूरिंग द डिजाइन प्रोसेस वी यूजुअली नो द ट्रांजिशन फ्रॉम द प्रेजेंट स्टेट टू द नेक्स्ट स्टेट एंड वी विश टू फाइंड द फ्लिप फ्लॉप इनपुट कंडीशन दैट विल कॉज द रिक्वायर्ड ट्रांजिशन। फॉर दिस रीजन वी नीड अ टेबल दैट लिस्ट द रिक्वायर्ड इनपुट फॉर अ गिवन स्टेट ऑफ चेंज, सच टेबल इज कॉल्ड एन एक्साइटेशन टेबल। डी फ्लिप फ्लॉप के केस में तो हम लोगों के पास एक्साइटेशन टेबल बहुत सिंपल सा बनता है, मगर दूसरे फ्लिप फ्लॉप की स्टेट टेबल में नेक्स्ट स्टेट डिजाइन करने से पहले हमारे पास एक टेबल होना चाहिए जो टाइप ऑफ फ्लिप फ्लॉप आपने यूज किया है, ताकि उसकी नेक्स्ट स्टेट की जो ट्रांजिशन अक्कर होगी उसके लिए इनपुट क्या होगी उसका वो बिहेवियर मैप होना चाहिए उस टेबल में। ऐसे टेबल को हम एक्साइटेशन टेबल का नाम देते हैं, ठीक है। जिस तरह इस केस में आप देख लें जेके का एक्साइटेशन टेबल आ रहा है और टी फ्लिप फ्लॉप का एक्साइटेशन टेबल है, ठीक है। ये एक्साइटेशन टेबल जे के या टी फ्लिप फ्लॉप के बिहेवियर को डिसाइड करता है। अगर जे जीरो है तो आउटपुट क्यू जीरो होगी, इट डजेंट मैटर के के क्या है, ठीक है। अगर जे वन है तो आउटपुट आपके पास जीरो स्टेट से नेक्स्ट स्टेट आप जो प्रेजेंट स्टेट से नेक्स्ट स्टेट है वो वन होगी, ठीक है। अगर आपके पास जे वन है तो आपके पास नेक्स्ट स्टेट वन होगी, के की वैल्यू इट डजेंट मैटर। और अगर के वन है तो आपके पास नेक्स्ट स्टेट जीरो होगी, जे पे चाहे वन हो चाहे जीरो हो उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। और इसी तरह जब के पे जीरो है तो आउटपुट पे आपके पास वन आएगा, क्योंकि जे ये जीरो होगा तो जे वन होगा, या आपके पास यहाँ जीरो जीरो होगा प्रीवियस वैल्यू होल्ड हो रही होगी, और अगर वन जीरो होगा तो आपके पास वो यानी यहां पे जीरो हो या वन हो यहां पे आपके पास आउटपुट यही रहेगी, ठीक है। अगर जीरो जीरो आ जाता है तो प्रेजेंट स्टेट होल्ड होगी, ठीक है, वन से वन में ही रहेगा। और अगर आपके पास इस पे वन वन आ जाता है तो आपके पास इन्वर्जन होगी, इन्वर्जन में वन से आप जीरो पे इन्वर्ट कर लोगे और जीरो होगा तो फिर आप के पास आउटपुट आपके पास जीरो ही आएगी। तो इस तरह हमने ये डोंट केयर कंडीशंस के साथ एक्साइटेशन टेबल बना लिया। और अगर टॉगल पे बात करें, ठीक है, जीरो जीरो वन वन हमारे पास दो, क्योंकि प्रेजेंट स्टेट और नेक्स्ट टाइम हमने जीरो जीरो वन वन देख लिया है और टी जीरो वन वन जीरो पे देख लिया है। क्यू टी और टी ये डिसाइड कर रहे हैं, तो जीरो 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 वन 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 और वन जीरो, तो ये इस तरह से टेबल बना हुआ है, ठीक है। टी जीरो है तो Q पे आपके पास सेम आएगा, T1 है तो 0 से 1 हो रहा है, अगेन T1 है तो 1 से 0 है, तो 0 है तो 1 है तो 1 ही रह रहा है। तो ये एक्साइटेशन टेबल बेसिकली हमें फ्लिप फ्लॉप्स के करेक्टरिस्टिक्स बता रहे हैं कि J और K पे क्या वैल्यूज होंगी तो आउटपुट की ट्रांजिशन अक्कर हो रही है, ठीक है। अब ये रिक्वायर्ड ट्रांजिशन का तो हमें पता है कि 0 0 से 0 1 पे कब जाना है, मगर तब जे और के ऊपर क्या वैल्यूज होनी चाहिए वो इस टेबल से हमें मिल रही हैं, ठीक है। ये जो हमने बात की है ये सारी उसी की समरी लिखी हुई है स्टेटमेंट में। अब हम आते हैं सिंथेसिस यूजिंग जे के फ्लिप फ्लॉप के ऊपर, कि जे के को यूज करते हुए हम कैसे डिजाइन प्रोसीजर को यूज कर सकते हैं। ये वही स्टेट टेबल है जो हमारे पास पहले आ रहा था, ठीक है। 00 स्टेट्स को हमने बाइनरी असाइनमेंट्स दी हुई है, एक्स दी हुई है, हमारे पास नेक्स्ट स्टेट का भी पता है। अब जब 00 से 00 के ऊपर जा रहे हैं
जे ए को भी जीरो होना चाहिए, जे बी को भी जीरो होना चाहिए। जब जीरो जीरो से वन जीरो जीरो वन के ऊपर जा रहे हैं तो जे ए को जीरो होना चाहिए, जे बी को वन होना चाहिए। इसी तरह जब जीरो वन से अगेन वन जीरो की तरफ जा रहे हैं तो जे ए वन होगा और जे बी जीरो होगा। ठीक है, जे बी जीरो हो या वन हो उसमें, क्योंकि वो जीरो जीरो होगा तो प्रीवियस वैल्यू होल्ड करेगा, वन होगा तो इसलिए वो डोंट केयर कंडीशन आ रही है। तो इस वजह से हम लोगों ने ये जे ए और के की कंडीशन जहां पे हमें नहीं चाहिए हमने वहां देख लिया। जब हमें जीरो चाहिए तो हम लोगों ने के की कंडीशंस को देख लिया, जे की कंडीशंस हमारे पास डोंट केयर हैं। जब हमें वन चाहिए था जे ए पे तो हम लोगों ने इनकी वैल्यूज को नोट किया, हम लोगों ने इसको डोंट केयर टर्म्स में ले लिया। ठीक है, तो अब जीरो जीरो से जीरो जीरो पे जा रहे हैं, अगर जे जीरो होगा तो के पे भी अगर जीरो आता है तो आपके पास प्रीवियस स्टेट ही होल्ड करेगी, जीरो जीरो होगी, वन होगा तो भी आपके पास जीरो जीरो ही आएगा, इसलिए ये डोंट केयर कंडीशंस आ जाती हैं। तो डोंट केयर कंडीशंस के साथ हमने मैप कर लिया। अब हम इक्वेशंस में देखें तो यहां पे आपके पास मिन टर्म जीरो वन टू फोर फाइव सिक्स सेवन आएंगी। ठीक है, इसके लिए जीरो वन टू थ्री और सेवन आएगी। इसी तरह जे बी के लिए हम लोग वन वन के लिए और डोंट केयर को भी हम इंक्लूड करते हैं। तो ये इक्वेशंस हम लोगों ने मैप में अंदर डोंट केयर कंडीशन के साथ लगा दी हैं। अब हम पेयर्स बनाते हैं। पेयर्स देखें तो यहां पे ये दो का पेयर बन रहा है। ठीक है, जिससे हमारे पास आउटपुट पे ये जे ए के लिए आ गया, के ए के लिए भी ये दो का आ रहा है, डोंट केयर कंडीशन है, बाकियों को हम यूज ही नहीं करते हैं। वैसे तो अगर देखें ये चार का भी बनेगा, मगर इनको क्योंकि वो डोंट केयर क्या है उसमें कोई वन इंक्लूड नहीं है तो इसको हम यूज नहीं कर रहे हैं। हमें उनमें हम इंटरेस्टेड हैं जो वन के साथ हमारे पास पेयर बना रहे हैं। ठीक है, अब इस केस में देखें, इस केस में मेरे पास ये चार का बन रहा है, इस केस में देखें ये मेरे पास दो का ये बन रहा है और दो का ये बन रहा है। तो ये अब हमारे पास सिंप्लीफाइड इक्वेशंस आ गई हैं। अब इन सिंप्लीफाइड इक्वेशन से हम इजीली लॉजिक डायग्राम को इंप्लीमेंट कर सकते हैं। ठीक है, जो हमारे पास जे ए बी एक्स बार था, ठीक है, बी यहां से आ गया, एक्स बार यहां से आ गया। के की बात करें तो के बी एक्स है, बी यहां से आ गया, एक्स वहां से एंड होके आ गया, और क्लॉक के ऊपर हमने क्लॉक का सिग्नल देना है। और इस के की बात करें तो आपके पास ए एक्स और एक्स आ रहा है। ठीक है, सॉरी, ये ए एक्स और एक्स का इन्वर्ट आ रहा है। ठीक है, इसका नॉट आ रहा है, तो एक्स नॉर लिया हुआ है, एक्स और नहीं है, ये एक्स नॉर गेट है। और इसी तरह जब इस जे की बात हो रही है तो ये जे इज इक्वल टू एक्स आया। ठीक है, जब चार का पेयर बना था तो जे इज इक्वल टू एक्स आ रहा था, जे बी ये हमारे पास हमने ये है। तो इस तरह से हमने ये एक्साइटेशन टेबल जो था इसको देखते हुए, ठीक है, इसको एक्साइटेशन को हमने फिल किया है कि जो ट्रांजिशन थी वो तो हमें पता थी स्टेट टेबल से, मगर जे और के जो बिहेवियर है उसको देखते हुए हमने जे और के की इनपुट सेट की हैं और ये आपके पास इस एक्साइटेशन टेबल से मिल रही हैं। ठीक है, तो डी फ्लिप फ्लॉप के अलावा जब भी आप डिजाइन प्रोसीजर पे आएंगे तो आपको ये एक्साइटेशन टेबल्स की जरूरत पड़ेगी। अब आते हैं टी फ्लिप फ्लॉप को यूज करके हम कैसे सिंथेसिस कर सकते हैं। ठीक है, अब टी फ्लिप फ्लॉप की एग्जाम्पल थोड़ी चेंज हो गई है। टी फ्लिप फ्लॉप की जो एग्जाम्पल है वो एक बाइनरी काउंटर की है। लेट अस सपोज कि हम एक बाइनरी एन बिट बाइनरी काउंटर्स को इंप्लीमेंट कर रहे हैं, ठीक है, जो कि 0 से 2 रेस टू पावर एन माइनस 1 करेगा। हम एक 3 बिट काउंटर बना रहे हैं जिसकी स्टेट डायग्राम हमारे पास ये है, 0 0 से 0 1 1 0 1 1 और 1 1 से दोबारा 0 आ जाए। ठीक है, अब इसमें आउटपुट कुछ भी नहीं है। ठीक है, इसमें आउटपुट नहीं है, सिर्फ एक इनपुट के ऊपर ट्रांजिशन है। 0 होगी तो यही रहेगा, वन रहेगा तो ये आएगा, जीरो वन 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 वन, इस तरह से ये आ रहा है। ठीक है, हम इसका डिजाइन पे देखते हैं कि किस तरह बनेगा। द डायरेक्टली लाइंस बिटवीन आर नॉट मार्क विथ इनपुट आउटपुट वैल्यूज एज इन अदर स्टेट डायग्राम्स। इसके अंदर आप देख रहे हैं जो डायरेक्टेड लाइंस है इनके अंदर हमने इनपुट आउटपुट से मार्क नहीं किया हुआ। द स्टेट डायग्राम ऑफ अ काउंटर डज नॉट हैव टू शो इनपुट और आउटपुट वैल्यूज अलॉन्ग द डायरेक्टेड लाइन्स। द ओनली इनपुट टू द सर्किट इज द क्लॉक एंड द आउटपुट्स आर स्पेसिफाइड बाय द
प्रेजेंट स्टेट्स ऑफ फ्लिप फ्लॉप। अच्छा, अब इसके लिए आपके पास जो काउंटर्स हैं, हमारे पास जब भी काउंटर्स हैं, काउंटर्स के अंदर हमारे पास कोई इनपुट एक्स वाई जी नहीं होती है, ठीक है। हमारे पास जो नेक्स्ट स्टेट डिपेंड कर रही होती है सिर्फ प्रेजेंट स्टेट के ऊपर, ठीक है। तो हमें नेक्स्ट स्टेट के लिए जस्ट प्रेजेंट स्टेट की जरूरत होती है, हमें किसी इनपुट की जरूरत नहीं है, तो इसलिए इनपुट और मार्क नहीं हुए, ना ही हमें कोई आउटपुट चाहिए। हमें जस्ट 0000001010010011010110 एंड 111 ये वैल्यूज चाहिए। बाइनरी काउंटर्स आर कंस्ट्रक्टेड विद मोस्ट एफिशिएंटली विद टी फ्लिप फ्लॉप बिकॉज ऑफ देयर कॉम्प्लीमेंट्री प्रॉपर्टी। बाइनरी काउंटर्स की जो सबसे एफिशिएंट इंप्लीमेंटेशन है वो टी फ्लिप फ्लॉप्स के साथ है, क्योंकि टी फ्लिप फ्लॉप का हमें पता है वो वन के ऊपर टॉगल करेगा, जीरो के ऊपर सेम स्टेट में रहेगा, जो इसकी एक्साइटेशन हम लोगों ने देखा था ऊपर, हम उससे टी फ्लिप फ्लॉप को देख सकते हैं। बाय इंस्पेक्शन द स्टेट ट्रांजिशन ऑफ प्रेजेंट स्टेट एंड द नेक्स्ट स्टेट वी कैन डिवेलप द आउटपुट इक्वेशन एंड स्टेट टेबल। तो अब ये देख लें, ये आपके पास ए नॉट ए, आपको सबसे पहले तो आपको तीन फ्लिप फ्लॉप्स चाहिए होंगे, ठीक है। अब तीन स्टेट्स हैं, एस नॉट, एस वन, एस टू, ठीक है। इस एग्जाम्पल के लिए हमें तीन फ्लिप फ्लॉप्स चाहिए, ठीक है। 0 0 0 से 0 0 1 के ऊपर आप आ रहे हैं, तो ये वाला आपके पास टॉगल कर रहा है, ठीक है, टी ए नॉट है। इस स्टेट में आए तो आपके पास ये वाला टॉगल कर रहा है, इस स्टेट पे आए तो आपके पास ये वाला टॉगल कर रहा है, इस पे आए तो आपके पास ये दो भी टॉगल कर रहे हैं और ये वाला भी टॉगल कर रहा है, ठीक है। अब इसके बाद ये वाला टॉगल कर रहा है, ये वाला टॉगल कर रहा है, ये वाला टॉगल कर रहा है, और फिर ये तीनों टॉगल कर रहे हैं। तो इस तरह से हमने ये टीज के इनपुट्स लिख दिए हुए हैं। अब मिन टर्म्स के ऊपर मैप करके हम सिंप्लीफाइड इक्वेशंस ले सकते हैं, टी ए वन के लिए, ए नॉट के लिए, और ए नॉट, ए वन और ए टू के लिए, ठीक है। अब जब सिंपल इक्वेशंस आ गई हैं तो इनको इंप्लीमेंट करना उतना ही इजी है। तो ये हमारे पास एक 3-बिट काउंटर की इंप्लीमेंटेशन आ रही है यूजिंग अ टी फ्लिप फ्लॉप। यहाँ पे हमारा चैप्टर क्लोज हो रहा है, ठीक है। आज के चैप्टर में हमने डिजाइन प्रोसीजर पढ़ा है, हमने देखा है कि एक्साइटेशन टेबल्स क्या होते हैं, डी फ्लिप फ्लॉप से आप कैसे एक सिक्वेंशियल सर्किट को डिजाइन कर सकते हो, काउंटर्स कैसे डिजाइन होते हैं टी फ्लिप फ्लॉप के साथ, ठीक। सबसे मोस्ट एफिशिएंट इनकी काउंटर्स की जो इम्प्लीमेंटेशन है वो टी फ्लिप फ्लॉप के साथ ही है, मगर ये नहीं है कि ये सिर्फ टी फ्लिप फ्लॉप के साथ ही डिजाइन हो सकते हैं, ये जेके और डी फ्लिप फ्लॉप के साथ भी हो सकते हैं। प्रोसीजर मैंने आप लोगों को समझा दिया है, बाकी मेरा नहीं ख्याल कि उसमें कोई इतनी डिफिकल्टी आएगी अगर एक दफा आपको प्रोसीजर क्लियर हो गया। तो आज के लेक्चर के लिए इतना ही है, इंशाल्लाह मैं असाइनमेंट इससे रिलेटेड अपलोड कर दूंगा सी यू ऑनलाइन के ऊपर, तो उस असाइनमेंट को आप देख लीजिएगा, 1 वीक का टाइम होगा उस असाइनमेंट का। और इस लेक्चर से रिलेटेड आपका कोई भी क्वेश्चन हुआ तो वो हम इंशाल्लाह क्वेश्चन एंड आंसर के सेशन में क्लियर कर लेंगे। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा, अल्लाह हाफिज।